तो दोस्तों फाइनली लोकेशन में पहुंच चुके हैं और टेंट पिच करते हैं और उसके बाद मिलते हैं आपको। तो चलो। दोस्तों टेंट पिच करते हैं अब। दोस्तों अब टेंट पीस तो हो चुका है और रेन कवर लगाते हैं। तो दोस्तों टेंट पीस तो हो चुका है और चलते हैं टेंट के अंदर। सामान को पहले थोड़ा बहुत अंदर रख लेते हैं जो छूटा है। चले आओ। दोस्तों टेंट के अंदर तो पहुंच चुके हैं और सबके चेहरे पे मुस्कान है आज। तो हमारे घर से जूस ला रखा था, उसको एंजॉय करते हैं सब दोस्त लोग। तो चलो आज हम बड़ी बोतल ला गए। तो दोस्तों जूस को एंजॉय करते हैं। दोस्तों जूस को एंजॉय करते हैं अब। चेस। दोस्तों जूस एंजॉय हो चुका है और अब खाना बनाने की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले चूल्हा लगाते हैं। पत्थर तो बहुत सारे हैं यहाँ पे, तो चलो चूल्हा लगाते हैं। आओ भाई लोगों। दोस्तों चूल्हा रेडी हो चुका है। अब आग जलाते हैं। पहले कढ़ाई नाप लेते हैं। देखो ठीक आ रही है। चलो लकड़ी लगाते हैं अब। तो इसको करते हैं साइड।
तो दोस्तों लोकेशन हमारी ये इस प्रकार से है और टेंट पिच हमारे यहाँ पे है और आग जला ली है और 2 भाई लोग गए हैं नीचे लकड़ी लेने। कुछ लकड़ी यहाँ पे इकट्ठा कर ली थी पहले से और आग जल चुकी है। तो चलो अब खाना बनाने की तैयारी करते हैं। दोस्तों आग जल चुकी है अच्छी तरह से और ठंड भी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो आज हम खाने में बना रहे हैं अंडा बिरयानी। तो चलो प्याज पूज कटिंग करते हैं और उसके बाद मिलते हैं आपको। इसको पहले नहीं रखना है। तो दोस्तों आज हमारे साहिल भाई कर रहे हैं कटिंग। तो साहिल भाई आपको कैसा लग रहा है पहली बार कैंपिंग में आके? बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो दोस्तों ये हमारे क्लासमेट हैं। तो चलो आज इन्हीं से प्याज पूज कटिंग कराते हैं और 2 भाई लोग गए नीचे लकड़ी लेने। दोस्तों विपिन भाई और ये सुजल भाई। तो सुजल भाई आपको कैसा लग रहा है फर्स्ट टाइम कैंपिंग में आके? बहुत अच्छा लग रहा है। तो विपिन भाई आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा। तो अंडा बॉईल करते हैं और साहिल भाई से प्याज कटिंग कराते हैं। तो अंकित भाई पानी डाल रहे हैं यहाँ पे। तो दोस्तों फाइनली अभी अंकित भाई और रितेश भाई कर रहे हैं अंडा बॉईल और हम तीनों मिलकर काटेंगे प्याज और टमाटर। तो चलो स्टार्ट। तो फाइनली गाइस तो कर लिया हमने कटिंग प्याज और टमाटर। तो चलते हैं। तो दोस्तों प्याज और टमाटर की कटिंग साहिल भाई ने कर चुके हैं। साहिल भाई कैसा लगा? बहुत ही खतरनाक। और यहाँ पे अंडा बॉईल हो चुके हैं तो निकाल रहे हैं अंकित भाई। ये देख सकते हो और अंडे को अभी छीलना भी है और आग देख सकते हो कितनी मस्त जगी है। तो चलो तो दोस्तों आप करते हैं बिरयानी बनाने की तैयारी। स्टार्ट।
मेरे को भी बोले हाँ वही है। 뭐는 되는 거야 이제는. कैसे लग रहा है भाई लोगों? बहुत अच्छा। बहुत अच्छा लग रहा है भाई। कैसे बनी है बिरयानी? बहुत खतरनाक है। तो दोस्तों खाना पीना हो चुका है, अब थोड़ा बर्तन धोते हैं और ठंड भी बहुत ज़्यादा लग रही है। तो खाना कैसा था? बहुत ही बढ़िया। और अंकित भाई को हम तारीफ करना चाहेंगे, उन्होंने खाना बहुत ही अच्छा बनाया। जोरदार तालियां हो जाए अंकित के लिए। तो दोस्तों खाना पीना हो चुका है और टेंट भी मैंने साफ कर लिया है और बर्तन वगैरह भी साफ कर लिए हैं और पीछे आग जल रही है और अब थोड़ा आराम करते हैं और उसके बाद मिलते हैं आपको। टाटा दोस्तों, टाटा कर लो सब। टाटा। तो दोस्तों टेंट हमने पैक कर लिया है और आज बहुत ज़्यादा मज़ा आया और टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया है और हमारे साथ छोटे नुनू मुन्नू है तो इनको घर जाना है अभी। तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना, आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो अब चलते हैं घर। तो भाई लोगों से पूछते हैं इनको कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा। तो चलते हैं अब घर और वीडियो को क्या करना है, लाइक एंड सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूले। चलो चलो घर के लिए चलो बैठ जाओ।